हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। उम्मीद करता हूँ अल्लाह से आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस ये सभी शाम को 6:30 हो गए हैं। अब मैं खाना खाने के लिए जा रहा हूँ और अभी वही चावल बनाया हूँ। चावल और मटन का सब्जी है, करी है। चावल मटन करी खा रहा हूँ। रिशु हमारी इधर है, ये भी ब्लॉग में आना चाहती है। तो इशू खाना खा ली? हाँ। इशू भी खाना नहीं खाई है। ब्रश की नहीं की हो? नहीं की। अभी तक ब्रश भी नहीं किया। शाम को 6:30 हो गए हैं, लेकिन फिर भी 1-2 बार खा ली है। कितनी और क्या क्या खाई हो? चिकन खा ली हो दिन में? KFC वाली चिकन खाई है। वेट मैं खाई ब्रेड, ग्रेप्स, ऑरेंज और चिकन खा ली है, लेकिन ब्रश नहीं की है। ब्रश नहीं की है, लेकिन ब्रेड, चिकन, ग्रेप्स खा ली है। हाँ, तो गाइस अब मैं भी खाना खाने जा रहा हूँ। और मेरा भी खाना यही है जो आपको इस साथ साथ शेयरिंग। गाइस मेरा भी खाना यही है। और 3 दिन पहले जो बना था, ये 3 दिन पहले की अभी तक ये मटन करी थोड़ा सा बचा हुआ है। और ये दाल है। और फिर मैं यहाँ खाना खा रहा हूँ। खाने के लिए जैसे बैठा हूँ अभी। तो गाइस अभी खाने का ब्रेक मिला, खाना खाने का। क्योंकि ऐसे तो आज बिज़ी बिल्कुल नहीं है, लेकिन आज ज़्यादा टाइम तक ब्रेक लूँगा। कम से कम 25-30 मिनट ब्रेक लूँगा। क्योंकि जब बिज़ी होते हैं तो फिर 5 मिनट 10 मिनट ही ब्रेक मिलता है। बहुत से बहुत 10 मिनट 15 मिनट। तो आज बिल्कुल बिज़ी नहीं है, बस पूरा रेस्टोरेंट खाली पड़ा हुआ है। और आज हमारे आप देखिए पूरा रेस्टोरेंट खाली पड़ा हुआ है, एक भी कस्टमर नहीं है। और हमारा यही ब्रेक में हमें तो रोज़ मिलता है KFC खाने के लिए, लेकिन मैं खाता नहीं हूँ। क्योंकि एक चीज़ खा करके ना थोड़ा मतलब पेट में ही प्रॉब्लम हो गया था। तो डॉक्टर मना किया कि ज़्यादा रोज़ नहीं खाने के लिए। तो आज मैं बहुत दिनों के बाद मतलब 2 पीस चिकन लिया हूँ, वो भी छोटा पीस। और ये देखिए 2 पीस चिकन है, लेग और विंग्स लिया हूँ, और था चावल लिया हूँ और ड्रिंक्स लिया हूँ। खाना रोज़ मिलता ही है चिकन स्टाफ मेरे को, तो मैं खाता नहीं हूँ। मैं किसी की देता हूँ या तो मैं छोड़ देता हूँ। तो आज बहुत दिन के बाद दिल किया चलो आज खा लेता हूँ थोड़ा। तो गाइस फाइनली अब मेरा वर्क फिनिश हो गया है। एक्चुअली ये मेरे पास एक पुराना क्लिप था, वो पुराना वीडियो था, तो मैं इसमें ऐड कर दे रहा हूँ। और पुराना वीडियो को ऐड करके मैं इस YouTube पे डालूँगा। क्योंकि हमारे पास पुराना है और हमारे मेमोरी भी मोबाइल का फुल हो गया है, इसलिए मैं सोचता हूँ उसको वीडियो को YouTube पे अपलोड करके और उसको मैं डिलीट कर दूँगा। तो मेरे पास कुछ पुराना क्लिप उसका ऐड करता हूँ गाइस। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तुम बोलो। अच्छा से बोलो, अच्छा से बोलो, कैमरा देख करके, जोर से चिल्ला करके। गाइस कैसे हैं? आज हम लोग का छुट्टी है, हम लोग छुट्टी का एंजॉय कर रहे हैं। मैं और मेरी बेटी इसरा है। इसरा के साथ हम लोग क्या कर रहे हैं? खेलू कर रहे हैं। और काम भी कर ले, दादू को हेल्प कर ली हूँ। दादू को हेल्प कर ली हूँ। इसु दादू को हेल्प भी कर रही है, दादू के साथ खेलू कर रही है। और सुबह से आज क्या क्या की हो बता दो। पल्लू की हो? अच्छा, और क्या की हो? टीवी देखी हो, पल्लू की है। खाना खाई हूँ। खाना क्या खाई हो? अंडा खाई हो? ग्रेप्स खाई हो? अच्छा, और क्या खाई हो? कुछ नहीं खाई हो? अच्छा। हाँ? अच्छा। मैं पूरा पास से लेके आ सकती हूँ। इसको ये ना, ठीक है ना, सब लोग देख सकते हैं। नहीं करो। वाह, दारू रेनबो आ रहा है। वाह, हम लोग का घर रेनबो वाला है। रेनबो वाला? हाँ। देखो, पासा है रेनबो। डांस करो, चलो।
घर पर रेनबो नहीं है और यहाँ पे टीवी के पास कार्टून वाला लिखा है रेनबो वाला। अभी हम लोग का दादू का लाइट वाला रेनबो आ गया है। कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर रेनबो कलर। ऑरेंज कलर है। हाँ। बच्चों को पसंद है। अच्छा अच्छा। चाइना। ओके चाइना। चाइनल। ओके ओके चलो खड़ी दादी ये क्या है? वो खाइए ना बादाम उसका। अच्छा अच्छा। बुखार है? नहीं। फीवर है? नहीं। अच्छा अच्छा। दादी तुम कैसे लेके आ गए इसको? इसको उठा के लेके आ गए। कैसे? इसको उठा के लेके आ गए। कैसे लेके आ जाएंगे? मैं डांस करूंगी। तुम लोग का लेके आ गए। ये कैमरा भी साउंड कर रहा है। अच्छा। तू भी? तो गाइस कैसे हैं? आज मौसम बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि वेदर थोड़ा सा ठंडा कर दिया है। बारिश हुआ है तो बारिश होने के बाद वेदर पर ठंडा हो गया ये और पूरा ठंडा बढ़ गया है और अच्छा भी लग रहा है थोड़ा सा क्योंकि यहाँ पे दुबई में तो ज़्यादा गर्मी ज़्यादातर गर्मी पड़ते हैं, ठंडा तो बहुत कम पड़ते हैं। तो इसके वजह से थोड़ा अच्छा भी मौसम लग रहा है और बहुत बहुत बेहतरीन लग रहा है मौसम ये। तो गाइस बारिश हुआ है तो देखिए रोड वगैरह सबकी देखिए रोड वगैरह सब पूरा बारिश हुआ था। पानी पानी रोड पे पानी थोड़ा बहुत लगा हुआ है। तो गाइस हमारा काम फिनिश हो गया है और हम अब रूम की तरफ जाएंगे। तो सोचा चलो थोड़ा सा बाहर का थोड़ा नज़ारा दिखा देता हूँ आप लोगों को क्योंकि दुबई में बारिश बहुत कम होते हैं, ठंडा भी बहुत कम पड़ता है इधर। तो पहली बार फर्स्ट बारिश हुआ है आज तो मज़ा आ गया, बहुत अच्छा लग रहा है। गाइस इस ब्लॉग को मैं यहीं पर क्लोज करता हूँ, फिर मिलते हैं दूसरे ब्लॉग में। तो गुड नाइट, सब्बा खैर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।